पीसी कंप्यूटर्स में ये लिनोवो का डेस्कटॉप आया है ब्रांडेड में। ये कॉन्फ़िगरेशन आपको कस्टमाइज होकर मिल जाएगा। 4 GB चाहिए, 8 GB चाहिए, 16 GB के साथ में है फिलहाल अभी है। कोर i3, कोर i5, कोर i7, ये फुल ब्रांडेड रहने वाला है और बहुत अच्छी अनटच मशीन है। ये देखिए, और इसका रैम का भी बता देता हूँ मैं आपको। ये देखिए 16 GB रैम है इसमें, आपको कस्टमाइज करके मिल जाएगा। SSD जो चाहिए वो मिल जाएगा, 256, 128 और 1 TB हार्ड डिस्क भी है इसके साथ में। तो जिसको भी चाहिए वो प्राइस के लिए मैसेज करिए तो मिल जाएगा इंशाल्लाह उसका।